नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमरीश पांडे। आप देख रहे हैं हमारा चैनल AMS टारगेट व्यू, जिसमें आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे आसपास ऐसी बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें और बातें हैं जिनके बारे में हम जानना नहीं चाहते या जानना पसंद नहीं करते, या फिर हमारा ज़हन ऐसा होता ही नहीं कि हम जानना चाहें। हम सबने सड़कों पर या किसी कंस्ट्रक्शन साइट पर पीले रंग की JCB मशीन गाड़ी देखी होंगी और हम आए दिन देखते ही हैं। शायद यह कभी नहीं सोचा हो कि इसका नाम JCB क्यों है। इस JCB का क्या मतलब है? JCB मशीन दुनिया की पहली ऐसी मशीन है जो बिना नाम के मार्केट में सन 1945 में लॉन्च हुई। इसको बनाने वाले बहुत दिनों तक इसको क्या नाम दिया जाए इसी में परेशान रहे, और आपको मैं बता दूं, JCB मशीन का नाम ना होकर इंजन का नाम है। जिन्होंने इस गाड़ी का आविष्कार किया 1945 में, उसका नाम जोसेफ सरियल बेमफोर्ड है। और दोस्तों, आविष्कार करने के बहुत दिनों के बाद कोई नाम न सूझने पर इस एक्सवाटर का नाम उन्हीं के नाम इनिशियल JCB रख दिया गया। यह मशीन कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट में पूरी दुनिया में एक नई क्रांति लेकर आई। बेसिकली यह एक एक्सकेवेशन मशीन है जिसका कोई टेक्निकल, मैकेनिकल और आर्गोनॉमिकल नाम ही नहीं, इसलिए इसे टेक्निकली इंसानी नाम का ब्रांड बनाया गया। जैसे कार एक मशीन है मगर ब्रांड और लिटरली हम उसे कार के नाम से जानते हैं। यह दुनिया का पहला ऐसा ब्रांड है जिसे ट्रेडमार्क इसके आविष्कार के 65 साल बाद सन 2009 में किया गया। JCB मशीन की एक और ख़ास बात यह है कि यह पहली प्राइवेट ब्रिटिश कंपनी थी जिसने भारत में अपनी फैक्ट्री लगाई थी, और आज JCB मशीन की पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट भारत से ही किया जाता है। JCB मशीन का रंग पूरे दुनिया में पिछले 65 सालों से ही पीला ही है। इसका कारण यह है कि आपको अपनी परिदृष्टि की तुलना में एक पीले रंग की मशीन या किसी अन्य रंग पर ध्यान देने की अधिक संभावना है। इसका मतलब यह है कि आप अपनी आँखों को कोने से भी पीला रंग को आसानी से देख लेते हैं, इसलिए ऐसे मशीनों का अधिकतर पीला रंग ही होता है। याद रहे कि दुनिया का सबसे पुराना ट्रेडमार्क टाटा सन्स, जो कि टाटा वालों का है, यह भारत के लिए सबसे गर्व होने की बात है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो शेयर, सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करें। फिर मिलेंगे ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।